याद है कि जब आपने पहली बार कीबोर्ड इस्तेमाल करना शुरू किया था, तो उस पर अक्षर ढूंढना कितना मुश्किल था? क्या आपने कभी सोचा है कि कीबोर्ड पर अक्षर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में क्यों नहीं होते? आज हमारे कीबोर्ड का जो कॉन्फ़िगरेशन है, उसे QWERTY कीबोर्ड कहा जाता है। इसका नाम आपके कीबोर्ड के ऊपर वाले रो के पहले 6 अक्षर के नाम पर रखा गया है। इसे 1870 के दशक की शुरुआत में क्रिस्टोफर लैथम शोल्स ने डेवलप किया था और उन्होंने टाइपराइटर का भी इन्वेंशन किया था। QWERTY से पहले कुछ शुरुआती टाइपराइटर ने अक्षरों को अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करने की कोशिश की थी। टाइपराइटर में हर की एक मेटल आर्म से जुड़ी होती थी, जिसे टाइप बार कहते थे। की दबाते ही वही टाइप बार कागज को स्ट्राइक करती थी। लेकिन एक गंभीर समस्या थी। इंग्लिश भाषा में कई अक्षर एक साथ इस्तेमाल होते हैं, जैसे TH, ST और EA। जब लोग तेजी से टाइप करते थे, तो ये आसपास के टाइप बार अक्सर एक ही समय पर चलते थे और फंस जाते थे। इसीलिए शोल्स ने स्टडी की कि इंग्लिश शब्दों में ये अक्षर कितनी बार साथ में आते हैं। फिर उन्होंने आमतौर पर इस्तेमाल होने वाले अक्षरों को अलग अलग कर दिया। इससे जाम होने की समस्या कम हुई और टाइपिंग स्मूथ हो गई। ये मॉडर्न कीबोर्ड और डिजिटल कीज में भी स्टैंडर्ड बन गया, क्योंकि लोग इसे 60 साल से भी ज्यादा इस्तेमाल कर रहे थे। हालांकि आज बड़े बड़े मॉडर्न ऑपरेटिंग सिस्टम यूजर्स को अलग अलग कीबोर्ड लेआउट चूज करने देते, जैसे कि डुओरॉक, कोलमार्क, वर्कमैन, अजर्टी और क्वर्ट्स। आप हमें कमेंट्स में जरूर बताइए कि आप कौन सा कीबोर्ड लेआउट प्रिफर करते हैं, और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे YouTube को सब्सक्राइब कीजिए।